नमस्कार दोस्तों, मैं सुखपाल सिंह करदम आयुर्वेद चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं फिर एक जंगली जड़ी बूटी की आपको पहचान कराने आया हूँ। ये बूटी एक बेल है, लता है और इससे सर्दी खांसी और सर दर्द में बहुत आराम करती है। आइए इसकी हम आपको पहचान कराते हैं। ये देखिए बहुत घना जंगल है और इसमें आज हम आपको इसकी पहचान कराएंगे। अच्छा, इसकी मैं आपको पहचान करा देता हूँ। ये है जंगली पीपली, अभी इस पर फल नहीं आए हुए हैं। ये जंगली पीपली है, अभी इस पर फल नहीं है। ये बहुत खड़ी है, यहाँ देखिए। ये वन हल्दी भी खड़ी है यहाँ, जंगली हल्दी जिसे कहते हैं, वन हल्दी। और आज हमारा उद्देश्य है आपको इस जंगली पीपली के बारे में बताना। ये देखिए बहुत खड़ी है यहाँ। इसमें छोटी छोटी फलियाँ आती हैं, मिर्च नुमा, जैसे छोटी मिर्च होती है उस टाइप की इस पर फलियाँ आती हैं। ये है इसके जड़ के बारे में आज आपको मैं बताता हूँ। वैसे तो ये समूल मूल सारा ही काम करता है। इसमें जैसे सर्दी खांसी हो तो सर्दी खांसी में इस पर जो फली आती हैं, पीपली, आप सभी लोग जैसे उनको जानते हैं, यहाँ क्षेत्रीय भाषा में इसको पीपली कहते हैं, जंगली पीपली के नाम से बहुत मशहूर है, आप सभी लोग इसको जानते हैं। इसमें जैसे आपको सर्दी जाड़ों में सर्दी खांसी ये लगे हैं, ये देखिए, ये है, ये एक लता चल जाती है, नीचे नीचे फैलती है, या अगर पेड़ को सहारा मिलता तो ये पेड़ पे भी चढ़ जाती है। ये लगे हुए हैं ये फल इसके। अगर आपको सर्दी खांसी लग गई है तो सर्दी खांसी का अलग इसका उपाय है, और अगर आपको बुखार भी है तो उसमें अलग से काम करती है। और जैसे आपका सर दर्द हो रखा है, मैं पहले आपको इसकी जड़ को खोद के दिखा देता हूँ, उसके बाद इसके बारे में सारी जानकारी मैं आपको दूंगा। ये इसको खा भी सकते हैं, अभी मैं आपको खा के दिखाऊंगा। ये देखिए इसकी जड़, ये बहुत मात्रा में यहाँ खड़ी है। ये इसकी पीपली मूल है, पीपली मूल भी कहते हैं, पीपल की जड़ भी कहते हैं इसको। इसका अगर आपको सर में दर्द है तो इसको छाया में सुखा लीजिए। ये इसकी जड़ है, ये इसकी जड़ है। इसकी जड़ों को आप छाया में सुखा लीजिए। अगर आपके सर में दर्द है तो इसको बारीक पीस लीजिए, छाया में सुखाने के बाद बारीक पीस के। अगर आपके पास शहद है तो इसे शहद में मिला करके, एक चम्मच शहद में हाथ पर रखो, एक चम्मच, और शहद में ऐसे घोटो और उसको जो आप खा जाइए तो आपके सर का दर्द तुरंत गायब हो जाएगा। और आपके सर में अगर लंबे समय से सर दर्द बना हुआ है तो अगर आपके पास शहद भी नहीं है तो एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को ताज़े पानी के साथ आपको ये खा लेना है, तो आपका दर्द ठीक हो जाएगा। लगातार काफ़ी दिनों से सर में आपके दर्द है तो आप इसे 2-3 दिन तक भी आप खा सकते हैं, इसमें कोई नुकसान नहीं है। ये जंगली जड़ी बूटी है। ये तो हुआ इसकी सर दर्द का। और अगर आपको बुखार है, सर्दी खांसी और साथ में बुखार भी है, तो उसके लिए इसका योग अलग से है। ये इसके पीपली ये हैं, ये इसके फल हैं, ये इसके फल देख लीजिए आप। इसके फल आपको समान मात्रा में लेने हैं। इसमें जैसे आपने 50-50 ग्राम चीज़ लिया, आपको सर्दी खांसी के साथ बुखार भी है तो 50 ग्राम आपके ये फल ले लीजिए, चूर्ण बना लीजिए छाया में सुखा करके। और 50 ग्राम आपको अदरक का पाउडर लेना है। और इसमें अगर आपको बुखार भी है तो 50 ग्राम गिलोय का आप पाउडर ले लीजिए। अदरक, गिलोय का पाउडर, और ये 50 ग्राम पीपली और 50 ग्राम काली मिर्च, इनको चारों पाँचों को समान मात्रा में मिला करके आप सुबह ताज़े पानी के साथ ले लीजिए और शाम को भी ताज़ा पानी के साथ। पानी मिलता है तो पानी से ले लीजिए, अगर शहद मिल जाता है तो और भी अच्छी बात है। तो ये देखिए, हल्का हल्का सा खाना में चटपटा लगता है और स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक चीज़ है। तासीर में ये गर्म होता है। ये बहुत खड़ा है यहाँ, ये देखिए बहुत मात्रा में। आज हम जंगल में आए थे, सोचा कि आपको इसके बारे में अवगत करा दें। जंगली बूटी का आप सदा प्रयोग कीजिए। ये भांट के पत्ते खड़े हैं यहाँ, और ये बहुत मात्रा में यहाँ खड़ी है। सभी लोग इससे अच्छे से परिचित है। अभी इस पर फल नहीं आया, कई मार्च
मार्च अप्रैल में जाकर के इसमें फल आता है। इसका ताज़ी चरपरा लगता है ये। इसी के साथ मैं सुखपाल सिंह करता हूँ। आपको मेरी जानकारी अगर अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद, नमस्कार।